जय हिंद मेरे सभी प्यारे साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल धाकड़ कॉम्बो क्लासेस में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट शिफ्ट 2 को लेकर। दोस्तों शिफ्ट 2 में लगातार छात्रों की समस्या निकल कर आ रही है, ना कि केवल एक सेंटर से, यानी कि मतलब देश के हर एक सेंटर पर जहां पर भी ये टाइपिंग टेस्ट हुआ है वहां पर हर एक बच्चे की कुछ ना कुछ समस्या निकल कर आ रही है। समस्या क्या है दोस्तों कि कल अपन ने दो वीडियो यूट्यूब पर अपलोड की थी। पहली वो वीडियो अपलोड की थी दोस्तों जो एक्चुअल में सेंटर पर हुआ था, तो सेंटर की हमने वीडियो अपलोड की थी। दूसरी वो वीडियो अपलोड की कि आप यदि जिस जिस आरआरबी जोन से हो अपने आरआरबी जोन में जाके जीमेल करो, जिससे कि दोस्तों अपनी समस्याओं को आप बता सको, वो सुन सके आपकी समस्याएं, जिससे कि फिर वो आगे कुछ प्रक्रिया को दोहरा सके। फिर दोस्तों अपन ने जब ये वीडियो अपलोड की उसके बाद सभी छात्रों को लगातार छात्रों के कमेंट पे कमेंट आते जा रहे हैं कि सर हर हाल में कैंसिल होना चाहिए। और हम भी उसी प्रक्रिया में लगे हैं कि कैसे भी करके दोस्तों इस जो टाइपिंग टेस्ट है इसको रिशेड्यूल करवाया जाए, क्योंकि यदि फर्स्ट शिफ्ट का जो टाइपिंग टेस्ट है वो रिशेड्यूल हो सकता है तो सेकंड शिफ्ट का भी हो सकता है। एक्चुअल में दोस्तों की किसी भी छात्र की यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं है, किसी भी छात्र की यहाँ पर कोई भी गलती नहीं है। वो क्यों नहीं है मैं आपको बताता हूँ। हमारे पास हमें टाइपिंग टेस्ट के लिए 25 दिन मिले थे। 25 दिन में अधिकतर छात्रों ने अपनी दिन रात एक करके डेढ़ डेढ़ दो दो बजे तक टाइपिंग की, और टाइपिंग को 25 दिन में दोस्तों इतना बेटर कर लिया है जो नॉर्मली कंडीशन में 2-2.5 महीने से पहले नहीं हो सकती। मैं अपनी खुद की बता रहा हूं दोस्तों कि मैं अपने मेरी टाइपिंग टेस्ट मेरे को बिल्कुल नहीं आती थी, लेकिन जब दोस्तों मैंने टाइपिंग टेस्ट 25 दिन पहले शुरू की थी मेरी स्पीड आ रही थी 8 वर्ड पर मिनट। एक्यूरेसी के साथ मैं बता रहा हूँ 8 वर्ड पर मिनट। और दोस्तों कल जब मैं यहाँ पर अपनी लास्ट टाइपिंग देके गया था वो तब आ रही थी 44 वर्ड पर मिनट, वो भी 100% एक्यूरेसी के साथ, मतलब 5% इग्नोर करने के बाद 100%। ऐसा नहीं, मतलब 95 प्लस ही एक्यूरेसी आ रही थी, मतलब सब कुछ अच्छा था। मतलब छात्रों ने अच्छी खासी मेहनत की थी कि सर हर हाल में हमें टाइपिंग टेस्ट को निकालना है, क्योंकि दोस्तों टाइपिंग टेस्ट में फेल होना एक मतलब बहुत ज्यादा मतलब बेकार वाली बात हो जाएगी, क्योंकि जब हम इतने सारे फेज क्लियर कर कर आ रहे हैं और एक नाम मात्र का फेज बचा है जिसको मतलब हर व्यक्ति निकाल सकता है। ठीक है, तो अधिकतर छात्रों ने बढ़िया मेहनत की, बढ़िया उन्होंने अपना स्कोर किया, उनको भी पता था कि हम बहुत अच्छा बेटर कर सकते हैं, हम डिजर्व बहुत अच्छा करते हैं। लेकिन हुआ क्या दोस्तों, अब कुछ छात्र ऐसे हैं जो अच्छा स्कोर करके आए हैं, जिन्होंने रीटाइप किया है, तो वो मेरी बातों से सहमत नहीं है। तो दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा बात बता दूं। आपका ये कहना है कि जो आरआरबी के ने नोटिफिकेशन में दिया था वही आपको करना था। ठीक है, आपको इन्विगिलेटरों की बात नहीं सुननी थी। आपकी बात बिल्कुल सही है मेरे दोस्त, हम भी उनकी बात नहीं सुनते, हमें तो उनसे बात करने की कोई जरूरत ही नहीं थी। एक्चुअल में बच्चे क्यों घबरा गए, क्योंकि जब फर्स्ट शिफ्ट हुई थी तो फर्स्ट शिफ्ट में जब बच्चे बाहर निकल कर आए उन्होंने अपना रिव्यू दिया कि सर रीटाइप नहीं हो रहा है। क्या नहीं हो रहा है दोस्तों? रीटाइप नहीं हो रहा है। तो फर्स्ट शिफ्ट का जब सभी बच्चों ने यूट्यूब पर रिव्यू देखा कि सर रीटाइप नहीं हो रहा है, तो उनके मन में एक दिमाग में एक चीज आ गई कि शायद रीटाइप नहीं हो रहा है। तो इस कारण वो इन्विगिलेटरों से पूछ रहे थे कि सर रीटाइप हो रहा है या नहीं हो रहा है, क्योंकि रीटाइप यदि नहीं होगा तो आपको वो जो 300 वर्ड हैं वो बहुत ही आराम आराम से करने हैं कि आपकी कोई भी गलती ना हो। तो इस वाली बात को ध्यान में रखकर करना है। तो सभी बच्चों के मन में ये डर था कि क्लियर हो जाए कि रीटाइप करना है या नहीं करना, क्योंकि यदि हमें रीटाइप करना है तो वो अपनी नॉर्मल स्पीड में करेगा, और लेकिन यदि रीटाइप नहीं करना है तो बहुत ही आराम आराम से करवाए करेगा, जिससे कि उसकी कोई भी गलती ना हो। ठीक है, तो ये सब बच्चों के मन में एक प्रश्न था। इसी कारण वो सभी इन्विगिलेटरों से अपने से पूछ रहे थे। वहां पर दोस्तों यदि इन्विगिलेटरों का ये कहना था कि फर्स्ट शिफ्ट में आपके जो टाइपिंग टेस्ट था उसमें रीटैप नहीं हुआ है। ठीक है, तो फर्स्ट शिफ्ट में रीटैप नहीं हुआ है तो सेकंड शिफ्ट में भी रीटैप नहीं करना है, और यदि आप रीटैप करोगे तो वो उसमें आपकी दिक्कत हो जाएगी, आपकी मिस्टेक काउंट हो जाएगी। ध्यान से बात समझना शुरू, तो उन्होंने क्लियरली कह दिया था कि यदि सेकंड शिफ्ट में यदि आपने रीटैप किया तो आपकी मिस्टेक काउंट हो जाएंगी। अब आप भी दोस्तों समझते हो कि ये एक ऐसा फेज था जहां पर कोई भी बच्चा नहीं चाहेगा कि वो गलती कर दे, क्योंकि अधिकतर बच्चों के बहुत अच्छे अच्छे मार्क्स हैं, और हर कोई मतलब जिस ने मेहनत की है वो अपने अंदर ये दावा लेकर आया था कि हमें हर हाल में ये निकालना है। तो वो कहीं से भी 1% भी गलती नहीं करना चाह रहा था कि एक छोटी सी चीज के चक्कर में, छोटी सी मिस गाइडेंस के चक्कर में हम अपना कुछ गलत कर लें। ठीक है, तो इस कारण उन्होंने क्लियरली कह दिया था कि यदि आप रीटाइप करोगे तो आपको दिक्कत आ जाएगी, आपकी मिस्टेक काउंट हो जाएगी। अब दोस्तों यहां पर ये वाली बात है कि यदि हम उनकी नहीं सुनते और यदि मिस्टेक काउंट हो जाती तब हम क्या करते। अब आपका ये कहना है कि उसने क्या नाम है, आरआरबी ने साफ नोटिफिकेशन में साफ उन्होंने इंस्ट्रक्शन में कहा है
कि आपको रीटाइप करना है। तो दोस्तों जब साइको टेस्ट हुआ था तो साइको टेस्ट में भी उन्होंने बैटरियों का टाइम 8 मिनट दिया था, समझ रहे हो, बैटरी का टाइम उन्होंने 8 मिनट बताया था, लेकिन जब हम टेस्ट देने गए तो बैटरी का टाइम कितना मिला हमें, 6 मिनट। तो नोटिफिकेशन को यदि हम देखते हुए चलेंगे तो दोस्तों बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिसमें हम सहमत नहीं हो पाएंगे, ठीक है। यदि फिर हम इस वाली बात को भी लें तो आरआरबी का जो फर्स्ट सीबीटी बन था उसमें भी दोस्तों नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग उन्होंने 20 गुना ले लिया था, भले एक व्यक्ति को 5 जगह ले लिया था, वो अलग बात है, रोल नंबर को उन्होंने 20 गुना ले लिया था, पर एक्चुअल में फिर उन्होंने 20 गुना कैंडिडेट लिए ना। तो नोटिफिकेशन को हम इतना ज्यादा ध्यान में नहीं रख सकते क्योंकि एक्चुअल में ये मिस गाइडेंस है आरआरबी की तरफ से। आरआरबी का पहला पेपर जो गलत हुआ उसके कारण सारी शिफ्टें बिगड़ती गई। ग्वालियर में ये भी सुनने में आ रहा है कि फोर्थ शिफ्ट में बैक स्पेस भी काम कर रहा था, मतलब फोर्थ शिफ्ट में बैक स्पेस भी काम किया है, ऐसा एक छात्र का कहना है, यूट्यूब पे ही कमेंट बॉक्स में डला है, आप देख सकते हैं। तो अब अपन ये सारी बातें समझ चुके हैं, सभी बच्चे परेशान हैं, लगभग देश के हर एक कोने से जहां जहां जिन्होंने ये एग्जाम दिया है वो सभी परेशान है। तो अब अपन को करना क्या है उस वाली बात को हम समझ लेते हैं। देखिए दोस्तों, अभी हम एक टेलीग्राम चैनल बना रहे हैं, टेलीग्राम ग्रुप बना रहे हैं। टेलीग्राम ग्रुप में आप सभी बच्चे जुड़ जाइए। अपन को क्या करना है, सभी बच्चे जुड़ जाइए, जो भी कम्युनिकेशन करनी है हमें टेलीग्राम ग्रुप पे करनी है। मैं आपको बताऊंगा कि आपको जो अपने जीमेल में भेजना है वो क्या भेजना है, ठीक है। तो आपको मैं 3-4 पॉइंट बता दूंगा कि अपन को जीमेल में क्या भेजना है। तो दोस्तों वो सारी चीजें आपको भेजना है। आज हमें क्या करना है, जीमेल पे अपना सब कुछ भेज देना है। सभी आरआरबी जोन को दोस्तों बार बार भेजो जिससे कि वो आपकी सुने, कम से कम उन तक समस्या तो पहुंचे। उन तक समस्या ही नहीं पहुंचेगी तो वो हमारी सुनेंगे कैसे। और देखो दोस्तों, ये एक ऐसा फेज है, इसके बाद आपकी सीधे आपकी मेरिट आएगी, ठीक है। तो जिंदगी का सवाल है, जहां आपने 4 साल बेकार किए हैं वहां दोस्तों 4 साल बेकार हो जाएंगे, सॉरी 4 साल आपके बेकार हो जाएंगे यदि आपने ये गलती कर दी तो हमें अपनी एड़ी चोटी से दम लगानी है, समझ रहे हो। हमें हर हाल में ये लेके चलना है कि हर हाल में हमें रीटाइपिंग करवानी है, क्योंकि हम डिजर्व करते हैं, हम डिजर्व करते हैं कि हम एक अच्छा स्कोर कर सकें, ठीक है। हमें यो घबराने की जरूरत नहीं है कि यार यदि हमारी धोखे से ज्यादा गलती हो गई तो हमें डिजर्व है कि हम बहुत अच्छा स्कोर कर सकते थे, 2300-2400 स्ट्रोक कर सकते थे, लेकिन हम नहीं कर पाए, क्यों, क्योंकि इनकी मिस गाइडेंस की वजह से, ठीक है। तो अभी दोस्तों अपन एक टेलीग्राम ग्रुप बना रहे हैं और नीचे कमेंट बॉक्स में मैं टेलीग्राम ग्रुप की लिंक डाल दूंगा। आपको क्या करना है, उस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना है और आपको अपना कम्युनिकेशन करना है सभी दोस्तों से, सभी दोस्त उसमें जुड़ जाइए। देखिए दोस्तों, यहां पर पहले हम करेंगे जीमेल, जीमेल की बात करेंगे दोस्तों अपन ट्विटर कैंपेन, ध्यान से समझना। जीमेल की बात करेंगे हम ट्विटर कैंपेन, जीमेल अभी हम करते चलो, सारे दोस्त करते चलो अपनी जीमेल जोन में, अपने जोनों में जीमेल करते चलो, फिर करेंगे ट्विटर कैंपेन। फिर भी यदि कोई रिजल्ट नहीं निकलेगा तो फिर दोस्तों अपन लगाएंगे हाई कोर्ट में याचिका, ठीक है। सभी बच्चे यदि हाई कोर्ट में याचिका लगाएंगे दोस्तों तो डेफिनेटली रिजल्ट पॉजिटिव आएगा, आप विश्वास रखिए, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। हम इस वाली चीज को रीटाइप करवा के रहेंगे, रीटाइपिंग करवा के रहेंगे, रीशेड्यूल करवा के रहेंगे। यदि फर्स्ट शिफ्ट में ऐसा हुआ है तो हम चाहेंगे कि हर एक शिफ्ट का रीशेड्यूल हो, ठीक है, पूरा टाइपिंग टेस्ट ही रीशेड्यूल हो, क्योंकि काफी कम्युनिकेशन बहुत दिक्कत रही है। जो टाइपिंग टेस्ट है जो 12:30 बजे शुरू होना था वो 1:30 बजे 2 बजे शुरू हुआ, जिससे कि बच्चा बहुत पैनिक हो गया था, ठीक है, बहुत ज्यादा हंगामा हो रहा था। कीबोर्ड कई जगह अच्छे नहीं मिले, बदलने की कहा तो बदला भी नहीं गया। यदि इन्विजिलेटरों से उनसे सही मतलब उनसे कोई चीजें पूछी जाए तो दोस्तों वो चिल्ला रहे थे। बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिनके बारे में हम बात बता रहे हैं। मैं आपको एक बात और बताऊं कि जब हमने ये वाली चीज जब हम अपनी लैब में थे तो हमने अपने लैब के जो इन्विजिलेटरों से बात की थी, जब एंड में पेपर समाप्त हो गया था कि सर आप लोगों ने मना किया था कि रीटाइप नहीं करना है, तो दोस्तों उनमें से दो ऐसे इन्विजिलेटर थे जिन्होंने ये वाली बात मान ली थी कि हाँ हमने ऐसा कहा था। वहां पर दोस्तों जो रेलवे के जो कर्मचारी आते हैं हमें देखने के लिए, हमने दोस्तों ये वाली बात उनको बताई तो उन्होंने साफ मना कर दिया कि हम इसमें कुछ नहीं करेंगे। हमने बोली सर आपके 2 इन्विजिलेटर मानने के लिए तैयार हैं कि उन्होंने हमसे ऐसा बोला था, तो उन्होंने ये बोल दी कि थोड़ी देर में वो भी आपसे मना कर देंगे, फिर आप क्या कर लोगे। तो मतलब दोस्तों एक तरीके से तानाशाही वाली बात थी यहाँ पर अपनी लैबों में। तो हमें इस पर कुछ नहीं करना है, हम सीधी कार्रवाई करेंगे। हमें पहले जीमेल करना है, फिर हम ट्विटर कैंपेन करेंगे और फिर उसके बाद हम करेंगे हाई कोर्ट में याचिका दायर, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेना है। अभी अपन एक टेलीग्राम ग्रुप बनाते हैं, टेलीग्राम ग्रुप की लिंक मैं अभी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से दोस्तों आप सभी लोगों को ज्वाइन करना है। सभी बच्चों को दोस्तों बताइए कि इस चीज को बड़ी सीरियस तरीके से लेना है और रीटाइपिंग हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। फर्स्ट शिफ्ट हो सकता है तो सेकंड शिफ्ट भी हो सकता है, क्योंकि रेलवे वाले भी समझते हैं कि मिसकम्युनिकेशन हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।